मुंबई मुंबई और ठाणे में इस मानसून की पहली भारी बारिश हो रही है। रविवार रात से लगातार पानी बरसने से निचले इलाकों में पानी भर गया। इस दौरान हादसों में 4 लोगों की मौत हो गई। एमजी रोड इलाके में पेड़ गिरने से 2 लोगों की मौत हो गई, 5 जख्मी हो गए। पश्चिमी मलाड में 18 साल के युवक की मैनहोल में गिरने से जान गई। वडाला में 32 मंजिला इमारत लॉयड डे स्टेट की बाउंड्री वॉल का बड़ा हिस्सा ढह गया। इससे 7 कारें मलबे में धंस गईं। इस हादसे से एक महिला गंभीर रूप से जख्मी हुई। ठाणे में भी दीवार गिरने से 13 साल के एक लड़के की जान चली गई। वेस्टर्न हार्बर और सेंट्रल रेल लाइन पर सोमवार सुबह लोकल ट्रेनें 15 से 20 मिनट की देरी से चलीं। उधर दक्षिण गुजरात के कई इलाकों में पिछले 24 घंटे के दौरान मूसलाधार बारिश हुई। वलसाड शहर में 5 इंच, चौर जिले के उमरगांव में 8 इंच बारिश हुई। भिलाड़ और साजन के बीच रेल संपर्क टूट गया है। मौसम विभाग के मुताबिक पिछले 24 घंटे में मुंबई में 231.4 मिमी बारिश दर्ज की गई। मुंबई के डायरेक्टर अजय कुमार ने बताया, इस सीजन की यह पहली भारी बारिश है। रविवार दोपहर से बारिश लगातार बढ़ रही है। अनुमान है कि यह आगे भी ऐसी ही रहेगी। मुंबई में मानसून ने 7 जून को दस्तक दी थी। मौसम विभाग की तरफ से जारी एक और बयान में कहा गया कि 2 साइक्लोनिक सर्कुलेशन बनने की वजह से भारी बारिश हो रही है। पहला उत्तर कोंकण और उससे सटे गुजरात में और दूसरा बंगाल की खाड़ी में बना है। आने वाले हफ्तों में अच्छी बारिश के आसार हैं। मुंबई समेत उत्तर कोंकण के कुछ इलाकों में 27 और 28 जून को भारी से भारी बारिश हो सकती है।